साथियों, ये पंजाब नहीं है पंजाब, ये हरियाणा है। हरियाणा का गांव बयाना खेड़ा, जिला हिसार, हरियाणा। तस्वीरें देखिए आप, कितनी भयावह हैं। बहुत ज़बरदस्त मींह पड़ा साथियों, बहुत ज़बरदस्त बारिश हुई है लगातार 5-6 घंटे। ये रोड है ना 6-7 फुट ऊपर था, ये रोड है जो सामने दिखाई दे रहा है, परंतु अब नामो निशान मिट गया है। जहाँ देखो सिर्फ जल ही जल है। बहुत भयंकर हालात हो गए हैं प्रदेश के साथियों, और गांव के विशेषकर। और रिकॉर्ड की बात है साथियों, इस गांव में कभी पानी नहीं चढ़ा, विश्व रिकॉर्ड है ये।